अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप सब। आज मेरे पास गाड़ी आई है कोरोला कैमरे 2015 मॉडल। तो कस्टमर का कंप्लेंट ये है कि इंजन बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा है। तो मैंने गाड़ी को चेक कर दिया है। तो सबसे पहले इसमें देखते हैं इंजन ऑयल। तो इसमें इंजन ऑयल देखते हैं। ये देखें, इंजन ऑयल है ही नहीं गाड़ी में। तो ये इंजन ज़्यादा रफ यूज़ है और इंजन ऑयल ये खा रही है। इंजन ऑयल इसमें बिल्कुल नहीं है। तो सबसे पहले इसको स्टार्ट करते हैं। ये देख सकते हैं कितना आवाज़ कर रहा है। अच्छा, तो ये देखिए इंजन में कितना आवाज़ आ रहा है। इंजन में ऑयल बिल्कुल भी नहीं है। ये देखिए, बहुत बुरा आवाज़ आ रहा है। तो अभी करते हैं गाड़ी को बंद। तो सबसे पहले अभी इसको ऐसे करते हैं कि इसमें ऑयल डालते हैं, थोड़ा मोटा वाला ऑयल। तो फिर इंशाल्लाह इसको चेक करेंगे। इंजन ऑयल और फिल्टर ये लगाएंगे, फिर इसको चेक करते हैं कि हमारा काम इसमें हो सकता है या नहीं हो सकता। सबसे पहले इसका ऑयल निकालते हैं और देखते हैं ऑयल का कंडीशन। ये देखो कितना गंदा है और तकरीबन 1 लीटर होगा। तो अभी इसका ऑयल फिल्टर भी खोलते हैं। ये देखिए ऑयल फिल्टर की कंडीशन। अच्छा, तो ये है इसका ऑयल फिल्टर, ओरिजिनल फिल्टर है। अब इसको लगाते हैं, फिर इसको ऑयल डालेंगे इंजन ऑयल। अच्छा, तो ये है इसका इंजन ऑयल। ये इसमें वो डालना है 20-50। ये इसका अपना ओरिजिनल ऑयल नहीं है, लेकिन हमारा इंजन थोड़ा सा ज़्यादा रफ यूज़ है तो हम इसमें थोड़ा सा गाढ़ा वाला ऑयल डालेंगे और साथ में इसमें डालेंगे, ये देखें, STP ऑयल स्टॉक। तो ये डालेंगे, इससे थोड़ा सा बेहतर हो जाएगा इंजन, थोड़ा सा साउंड में कमी आ जाएगी। अच्छा, तो ये अब डाल रहे हैं इंजन ऑयल। ये आधा डालेंगे, उसके बाद इस पे STP ऑयल डालेंगे। तो ये है हमारा STP ऑयल। ये देखिए कितना गाढ़ा है। ये इंजन के लिए बेहतर है क्योंकि इंजन में आवाज़ है, ज़्यादा रफ यूज़ है। तो ये भी आधा डालेंगे। तो STP ऑयल तो आधा डाल दिए, अब इस पे इंजन ऑयल डालेंगे पूरा करके। अच्छा, तो इंजन ऑयल डाल दिए इसमें। 4 लीटर इंजन ऑयल आता है इसमें। तो स्टिक के हिसाब से ये देख सकते हैं, ये स्टिक के हिसाब से ये ओके है। अभी चलते हैं, गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। चलो जी, गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। देख सकते हैं कितना ज़्यादा आवाज़ कर रहा है, लेकिन इसको थोड़ा सा छोड़ेंगे ताकि ऑयल प्रॉपर सर्कुलेशन करे। तो गाड़ी थोड़ी सी नॉर्मल टेम्परेचर पे आ गई है, इसीलिए थोड़ा सा छोड़ा था कि थोड़ा सा STP ऑयल डाला था तो वो थोड़ा सा गाढ़ा होता है ताकि वो प्रॉपर सर्कुलेशन करे, ऑयल के साथ मिक्स हो जाए। तो चलो अब इंशाल्लाह देखते हैं। ये देखो माशाल्लाह, ये जितने चलेगी इंशाल्लाह मज़ीद ये और सेट हो जाएगी इंशाल्लाह। अच्छा जी, माशाल्लाह गाड़ी हमारी कंप्लीट हो चुकी है, बिल्कुल सही है अल्हम्दुलिल्लाह। चेक भी कर दी है, एक्सीलेटर भी है, बिल्कुल ओके है। तो वीडियो को लाइक करें। जो दोस्त मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हर नई आनी वीडियो आप तक बर वक्त पहुँचती रहे। शुक्रिया।